हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो के अंदर। तो आज की वीडियो होने वाली है टीवीएस सेटा बाइक के ऊपर और ये वीडियो बहुत ज़्यादा डिमांडिंग होने वाली है भाई। बहुत सारे सब्सक्राइबर भाइयों ने कमेंट करा था कि भाई टीवीएस सेटा बाइक के इंजन में से बहुत ज़्यादा खराब साउंड आ रही है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो भाई आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास भी टीवीएस सेटा बाइक है और उसके इंजन में से बहुत ज़्यादा खराब साउंड आ रही है तो आप उसको कैसे ठीक कर सकते हो घर पर ही। और भाई मैं आपको एक या दो ट्रिक बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपकी टीवीएस सेटा बाइक का इंजन सही है फिर खराब है। और आपको ये भी बताने वाला हूँ कि आपको मैकेनिक के पास जाना चाहिए फिर नहीं जाना चाहिए। तो पूरी वीडियो के अंदर बने रहना। अगर आप नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो बिना किसी टाइम वेस्ट करते अपनी वीडियो को स्टार्ट। तो भाई ये है मेरी टीवीएस सेटा बाइक, जो कि अभी 6814 किलोमीटर चल चुकी है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो भाई अब तक जो है इसके इंजन में मुझे किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आई है, लेकिन एक बार मैं भी डर गया था, क्योंकि जब मेरी बाइक कुछ किलोमीटर चल के आई थी तो इसके इंजन की साउंड बिल्कुल चेंज हो गई थी। मुझे भी ऐसा लग रहा था कि जैसे इसका इंजन खराब हो गया है। तो बाइक प्लीज घबराओ मत, इसका इंजन बिल्कुल नॉर्मल होता है, गर्म होने के बाद थोड़ी साउंड चेंज हो जाती है। मैं आपको दिखाता हूँ। भाई अभी मेरी बाइक चल के आई है तो मैं आपको ना इसके ऊपर साउंड दिखा देता हूँ। देखो, मुझे लगता है कि आपकी टीवीएस सेटा बाइक भी कुछ इस तरीके की साउंड कर रही होगी। देखो साउंड देखो इसमें, ठीक है। थ्रोटल देते हैं। तो भाई जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दिखाया है, देखो ये मेरी बाइक है ना, नॉर्मल साउंड है अभी। मतलब अभी मेरी बाइक 2 या 3 किलोमीटर चली है, लेकिन मेरी बाइक की साउंड बिल्कुल थोड़ी बहुत चेंज हुई है। मैं आपको ना इस बाइक का सच बताता हूँ, मुझे इस बाइक को लिए हुए 1 साल 6 महीने से भी ज़्यादा हो चुके हैं। तो मुझे इस बाइक का एक एक चीज़ पता है कि क्या कमी है और क्या अच्छी चीज़ है। इस बाइक को जब आप सुबह स्टार्ट करोगे ना, मतलब कोल्ड स्टार्ट करोगे, तो इस बाइक की आवाज़ बिल्कुल नॉर्मल रहेगी। बिल्कुल मैं आपको वो भी डालूंगा, आप क्लिप देखना, आपको पता लग जाएगा। जब जैसे ही आप इस बाइक को सुबह स्टार्ट करोगे तो इस बाइक की जो साउंड है बिल्कुल ब्रांड न्यू बाइक की तरह आएगी। लेकिन अगर आपने इस बाइक को 30 या 40 किलोमीटर चला दिया, उसके बाद इस बाइक की आवाज़ बिल्कुल चेंज हो जाती है। मतलब ऐसा लगेगा कि जैसे पता नहीं क्या हो गया हो। और भाई मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, ये जो मतलब चीज़ होती है ना, ये सभी इंजन में होती है। चाहे आप कितना महंगा से महंगा इंजन ले लो, अगर कोई भी इंजन गर्म होगा ना तो उसकी साउंड 100% चेंज होती है, क्योंकि जो इंजन के पार्ट्स होते हैं वो गर्म होते हैं, उसके बाद साउंड क्रिएट करते हैं। तो लेकिन टीवीएस सेटा बाइक के अंदर कुछ थोड़ा ज़्यादा है। मतलब इस बाइक के अंदर जो इंजन पार्ट हैं बहुत ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट करते हैं। भाई मैं आपको पर्सनल बताता हूँ, मेरे साथ भी सेम प्रॉब्लम होती है। जब मैं इस बाइक को 50 से 60 किलोमीटर चलाता हूँ या फिर 30-40 किलोमीटर चलाता हूँ, इस बाइक की साउंड बिल्कुल चेंज हो जाती है। आपको ऐसा लगेगा कि इसका इंजन बिल्कुल ख़राब हो चुका है। लेकिन उसके 1 घंटे बाद बिल्कुल इंजन की साउंड बिल्कुल सही हो जाती है, क्योंकि इंजन ठंडा हो चुका था उस टाइम। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी टीवीएस सेटा बाइक भी ख़राब इंजन साउंड कर रही है तो भाई आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, ना ही मैकेनिक के पास जाना है। मैं आपको सच बताता हूँ भाई, जब मैंने पहली बार इसकी ऐसी ख़राब साउंड सुनी थी, मेरे को लगा था कि मुझे इसको मैकेनिक को दिखाना चाहिए। लेकिन मैंने वेट करा तो भाई मुझे पता लगा कि इसकी साउंड तो अपने आप ही ठीक हो रही है, अपने आप ही ख़राब हो रही है। तो मुझे तो कोई इशू नहीं है। जैसे ही आप अपनी बाइक को देखो चला रहे हो, गर्म हो रही है आपकी बाइक, तो आपकी बाइक की साउंड चेंज हो रही है। जैसे आपकी बाइक ठंडी हो रही है, आपकी बाइक की साउंड ऑटोमेटिकली सही हो रही है। तो आपको मैकेनिक के पास जाना ही नहीं है। बहुत सारे भाइयों को मैंने कमेंट देखे, उन्होंने बोला कि भाई मैंने टैपिड सेट करवा लिए, मैंने इसके अंदर मतलब चेन डलवा ली इंजन के अंदर, तब भी साउंड नहीं गई। तो अगर भाई आपको इन सब चीज़ों से भी नहीं लग रहा कि आपकी बाइक का इंजन सही है फिर ख़राब है, तो एक ट्रिक और बताता हूँ, उससे आपको 100% क्लियर हो जाएगा कि आपकी टीवीएस सेटा बाइक का इंजन बिल्कुल सही है फिर ख़राब है। मैं आपको बताता हूँ। तो भाई आपको जो है अपने टीवीएस सेटा बाइक के साइलेंसर में उंगली डालनी है और देखना है कि यहाँ पर काला काला धुआं तो नहीं है। अगर देखो आपकी बाइक के मतलब यहाँ पर बिल्कुल काला काला नहीं है, तो मतलब समझ जाना कि आपकी बाइक का इंजन बिल्कुल सही है। ठीक है, 2 तरीके होते हैं, एक तो साइलेंसर में उंगली डाल के देख लो, उससे पता लग जाएगा कि आपकी बाइक का इंजन बिल्कुल सही है फिर नहीं है। दूसरा तरीका, आप अपनी बाइक का प्लग खुलवा सकते हो और प्लग खुलवा के देख लेना। अगर वो प्लग काला है तो समझ लेना कि आपकी बाइक ने इंजन ऑयल खाना स्टार्ट कर दिया है और आपकी बाइक का इंजन होने वाला है। ठीक है, अगर आपकी बाइक का प्लग बिल्कुल सही है तो समझ लेना आपकी बाइक का इंजन बिल्कुल परफेक्ट है। आपको बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं करवानी है इसके अंदर, आपकी बाइक का इंजन बहुत बढ़िया चलने वाला है। ठीक है, एक ये तरीका बता दिया है और एक साइलेंसर में हाथ डाल के देख लेना। दोनों तरीके से आपको पता लग जाएगा कि आपका बाइक का इंजन बिल्कुल सही है फिर नहीं है। अगर आपकी बाइक ठंडे होने के बाद भी अगर नॉर्मल साउंड नहीं करती है तो समझ लेना कि आपकी बाइक का इंजन खराब हो गया है या उसके अंदर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ चुकी है। अगर आपकी बाइक का इंजन गर्म होने के बाद ठंडा होता है और उसकी साउंड बिल्कुल सही हो जाती है, तो आपको इंजन को कुछ भी नहीं करवाना, ना ही छिड़वाना है, ना ही उसके वाल्व छिड़वाना है, ना ही आपको उसके टैपिड सेट करवाना है। क्योंकि उससे क्या होता है, इंजन और भी ज़्यादा खराब होगा। क्योंकि जो एक ब्रांड न्यू इंजन होता है ना, वो भाई ब्रांड न्यू ही होता है। अगर आपने उसको एक बार खुलवा लिया, उसके अंदर छेड़खानी करवा दी, उसके बाद आप लाइफ टाइम उससे मतलब तंग रहोगे, परेशान रहोगे, कुछ फ़ायदा नहीं रहेगा। तो भाई मैं सच बताता हूँ, इस बाइक के अंदर कुछ कमी है। एक तो ये है
क्या ना ये गर्म होने के बाद बहुत ज़्यादा साउंड क्रिएट करती है, तो आपको डरना नहीं है भाई। ये मैं आप उन सब्सक्राइबर भाइयों के लिए बना रहा हूँ जो मुझे सपोर्ट करते हैं, जो कमेंट करते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी इशू है इस बाइक से रिलेटेड तो आप कमेंट कर देना, मैं वीडियो बना दूंगा। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट करना मत भूलना कि आपको वीडियो कैसी लगी है।